क्या आपको पता है आखिर 12,000 सालों पहले ऐसा तो क्या हुआ था जिसने पूरे मानव इतिहास को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया? मैंने पहले भी बताया है कि दुनिया भर की कई प्राचीन सभ्यताएं एक बहुत बड़ी भीषण बाढ़ यानी ग्रेट फ्लड के बारे में बताती है। प्राचीन हिंदू ग्रंथ हमें बताते हैं कि कैसे श्री कृष्ण की नगरी द्वारका बाढ़ के कारण समुद्र में डूब गई। कुछ ऐसा ही अज़्तेक का कहना है कि एक खोए हुए शहर अजलान से आए हैं जो एक बहुत बड़ी बाढ़ के कारण समुद्र में समा गया था। सबसे चौंकाने वाली बात तो ये है कि ये सभी घटनाएं दुनिया भर में एक ही समय में हुई थी। 1872 में चार्ल्स डी बोरबोर्ड ने अपनी रिसर्च से पूरी दुनिया को चौंका दिया। उन्होंने पृथ्वी की भौगोलिक संरचना का अध्ययन कर एक सिद्धांत दिया जिसे कैटलिस्ट में एक पोल शिफ्ट हाइपोथेसिस कहा जाता है, जो ये बताता है कि लगभग 10,500 सालों पहले पृथ्वी के पोल में बदलाव के कारण एक भीषण बाढ़ जैसी आपदा सच में आई थी। कमेंट में जय